वक्रतुंड महाकार्य सूर्य कोटि निर्विघ्न कुरुवेव सर्वकार्येषु सर्वदा। શિક્ષિકા નીલા બહેન ને પણ અમે નોંધીશું અને જયારે પણ જોઈશું ત્યારે તમને બેન યાદ કરતા સ્વાગત કરે એટલે જોરદાર તાળીઓથી આપણે વધાવી લઈએ અને ખરેખર ખૂબ ખૂબ આભાર સાહેબ તમને અમે દિલથી આવકારીએ છીએ। हमेशा सामाजिक प्रवृत्ति में हमेशा बधाई लेशु आशा रखे थे जोरदार तालियों थी आपने प्रभु भाई ने पण એમને ખૂબ આગ્રહ હતો કે બેન એક વખત બાળકોની વચ્ચે હું લઈ જવાનો છું। મેં કીધું હું આવીશ અને એવા શશીભાઈ સાથે જેમણે પોતાની જીવનની જે મહત્વનો સમય કે કારકિર્દી ગણો કે જવાબદારી ગણો એ આ બાળકો માટે શિક્ષકથી શરૂ કરીને આચાર્ય સુધી એમણે જે સેવા આપી અને આવતીકાલે જે નિવૃત્ત થઈ જવા જઈ રહ્યા છે એવા આદરણીય આચાર્ય શ્રી અન્ય મંચાસીન મહાનુભાવો અને આખો ટીચર સ્ટાફ સાથે મારો તો અનુભવ સારો જ રહ્યો છે પણ હું એવી અપેક્ષા રાખું છું કે મારા વચનો કરતાં તમારા મનમાં જે જિજ્ઞાસા હોય પોલીસ વિભાગને લગતો કોઈ પણ પ્રશ્ન હોય તો આપણે એ ચર્ચા કરીશું તો જ કદાચ આ કાર્યક્રમ ખરેખર સફળ થઈ જશે। તો તમને કંઈ પણ કોઈ મનમાં પ્રશ્ન હોય કોઈ જાણકારી મેળવવી હોય તો આપણે એ જ પ્રથમ રાખીશું। જોરદાર તાળીઓથી આગળ આપણે એમનો સાહેબનો કરીશું એવી અમે આશા રાખીએ છીએ અને હવે આપણે પૂછવું છે કે પોલીસમાં બનવા માટે શું શું સારી ડિગ્રી જોશે? બહુ સારી વાત છે। પોલીસ વિભાગમાં ત્રણ રીતે હોય છે અધિકારી, તમામે તમામ પોલીસમાં અધિકારી જ હોય છે। પહેલી રેન્ક છે પોલીસ કોન્સ્ટેબલ। પોલીસ કોન્સ્ટેબલની ભરતી રાજ્ય સરકાર દ્વારા જરૂરિયાત જે પ્રમાણે હોય એ પ્રમાણે કરતા હોય છે। એમાં સૌથી પ્રથમ 5 કિલોમીટર પુરુષ માટે 25 મિનિટમાં રનિંગ હોય છે। 5 કિલોમીટર 25 મિનિટમાં એમાં બધી છૂટછાટ હોય છે। મહિલાઓ જે હોય છે એમને સમય વધારે આપવામાં આવે છે અને દોડમાં 1600 મીટર રાખવામાં આવે છે। એમને 5 કિલોમીટર લાંબી એટલી બધી દોડ નથી હોતી, 1600 મીટર દોડ હોય છે મહિલાઓ અને એમને સમય પણ પૂરો આપવામાં આવે છે। હાઇટના માપદંડો જે પ્રમાણે હોય છે 160 અને ઓબીસી એસસી એસટી એ પ્રમાણે ચેન્જ હોય છે, એની ભરતી જાહેરાત બહાર પડતી હોય છે। પણ મેઇન વસ્તુ છે દોડ, 5 કિલોમીટર
25 મિનિટમાં દોડવાનું રહે. ગ્રાઉન્ડ પાસ કરે એ પછી રિટન એક્ઝામ આવે, લેખિત પરીક્ષા આવે. એ લેખિત પરીક્ષા પાસ કરે એટલે ગ્રાઉન્ડ અને રિટન લેખિત આ બંનેનું ટોટલ થાય, જે ટોપ પાસ થાય એને પસંદગી આપવામાં આવે છે. બીજું, એના માટે ધોરણ 12 સુધી ભણવું જરૂરી છે કોન્સ્ટેબલ માટે. પછી બીજો રેન્ક આવે છે એ. થેન્ક યુ સર, અમે બધા ટ્રાય કરીશું. આપણે ખેતીમાંથી જે ખેડૂતો ઓછા થઈ ગયા, ખેતીની જમીનો ઓછી થઈ ગઈ, આજે પોલ્યુશન ઓછું થઈ ગયું, એટલામાં વૃક્ષારોપણમાં પણ આજે આપણે કરવાનું છે. ને દરેક વિદ્યાર્થી અત્યારથી નક્કી કરવાનું છે કે આપણે ખેતી તો કરવાની જ છે, ખેતીમાં કોઈ આપણો સગા સંબંધી ભવિષ્યમાં જે સંબંધી હશે એને મદદરૂપ થવાનું છે. તદુપરાંત આપણે ડીવાયએસપી ચાવડા સાહેબને લાવવાનું મુખ્ય કારણ કે વિદ્યાર્થીઓમાં કોઈ પણ જગ્યાએ કોઈ પણ ગુનો બને, આપણા વલસાડ એટલે આપણા ગુજરાતમાં તો બહુ સરસ છે આપણી સ્ત્રીઓ, કે અમે ગુજરાતની બહાર જતા હોય ત્યારે કહેવામાં આવે છે કે ગુજરાતમાં તો રાત્રે 2 વાગે પણ છોકરી ચણિયા ચોરી પણ ગરબા રમવા જાય. એ જ ગુજરાતની સુંદરતા છે આપણી, બરાબર. કે ગુજરાતમાં કાયદો અને વ્યવસ્થા એટલી બધી જળવાયેલી છે અને પોલીસ પણ એટલી સજાગ છે કે આપણે ત્યાં બહુ મિનિમમ ગુના બને છે. બીજા રાજ્યોમાં તો બહુ વધારે ગુના કરે છે, પણ આપણા ગુજરાતમાં કંઈ જ નથી. ને એનો સંપૂર્ણ શ્રેય ગુજરાત પોલીસને જાય છે. માટે કોઈ પણ આજુબાજુમાં કોઈ પણ નાનો મોટો ગુનો બને તો गुजरात के पाटी तालुका के फलद्रा गांव के हाई स्कूल में जहां आज सांस्कृतिक कार्यक्रम का प्रोग्राम रखा गया है, तो इस यहां जो अतिथि के रूप में जो आए हैं श्रीमती सोनलबेन से, जो वलसाड जिले का बाल कल्याण अध्यक्ष है, आज उनसे कुछ हम इस कार्यक्रम के बारे में पूछेंगे. नमस्कार मैडम. नमस्कार. आज जो यहाँ कार्यक्रम है उसके बारे में आपकी राय क्या है? फलदरा माध्यमिक शाला वलसाड तालुका की जो कुदरती वातावरण में बनी है उसमें जो बच्चों के अंदर का जो टैलेंट है वो क्रिएटिव एक्टिविटीज़ यानी कि जो मेहंदी गरबा इत्यादि कार्यक्रमों से आज का जो प्रोग्राम हुआ उसमें अनेकों विद्यार्थी ने भाग लिया और अनेकों टैलेंट बाहर आई. ये जो मेरा बाल कल्याण अध्यक्ष के नाते नहीं लेकिन एक व्यक्ति के नाते मुझे जो इधर आना, मुझे जो इनवाइट किया, वो मैं तहे दिल से ये पूरी संस्था का आभार मानती हूँ. खास करके हमारे साथ है सामाजिक आगेवान रमेश भाई दोबरिया जी, शशि भाई और सड़ा के प्रिंसिपल साहब और इधर के जो सब टीचर्स है, उसको मैं अभिनंदन इसलिए देती हूँ कि शिक्षण के साथ ये जो क्रिएटिव एक्टिविटीज़ है बहुत ज़रूरी होती है. बच्चों के मन में ये जगाना पड़ता है इस कि हमको कुछ करना चाहिए. मैं दो बात पे हमेशा, मैं जब बच्ची थी तब से दो बात मेरे दिमाग में हमेशा रहती थी.
मिशन और विजन, विजन देखो बाद में उसको मिशन बनाओ। और ये भी गांधी जी ने भी यही किया था आज़ादी के लिए, पहले विजन बनाया बाद में वो मिशन हुआ। तो आज हमारे देश के लिए बहुत ज़रूरी है जो आज यहाँ हुआ, उसका सबको अभिनंदन देती हूँ। तो इस कार्यक्रम के द्वारा आप यहाँ के बच्चों को क्या संदेश देना चाहती हैं? इस कार्यक्रम में मैंने मेरा जो मैसेज हुआ है बच्चों के लिए, उसमें एक ही बात है कि आप मेहनत करो, मेहनत के बिना कुछ हासिल नहीं होगा, मेहनत ही करनी पड़ती है। और दूसरा कि जीवन पथ पे हमको राष्ट्रभावना से आगे चलना पड़ता है। ये जो भारत देश के हम सब ऋणी हैं, और बच्चों को यही जानना चाहिए कि पहले देश राष्ट्र हमारे लिए फर्स्ट है, और मेहनत करके आगे बढ़ना है। ये दो मैसेज मैं लेती हूँ। और मैं हमेशा कहती हूँ कि अभी जो देश को ज़रूरत है वो है हकारात्मक वैचारिक क्रांति की। वो अगर हम बच्चों के साथ हम बड़े लोग भी ये सोचे तो ये देश को आगे बढ़ने से कोई नहीं रोक सकता। तो यहाँ के जो वलसाड के सेक्रेटरी है श्री शशिभाई से भी कुछ इसके बारे में पूछते हैं। नमस्ते सर, मेरा ये प्रोग्राम कराने का उद्देश्य ये था कि जो विड़ल पटेल है मेरे फ्रेंड है, शिक्षक है, कि सेवा करने के लिए कोई भी पक्ष में या कुछ मुद्दे पे जो होने की ज़रूरत नहीं है। सेवा करना हो तो कुछ भी कर सकते हैं। और ये सरकारी स्कूल है, और उधर ये कार्यक्रम के जरिए जो लड़के लोग में जो स्किल है, कौशल्य है, वो सबके सामने जाहिर हुआ। और ये सब लड़के भी अभी समझेंगे, और जो सामने बैठे थे वो भी सोचेंगे कि हमारे मेरे बाजू में बैठने वाला लड़का इतना अच्छा परफॉर्मेंस कर सकता है तो मैं क्यों नहीं कर सकता, और उनमें आत्मविश्वास बढ़ेगा। इसके उद्देश्य ही हमने ये कार्यक्रम किया, और ये कार्यक्रम बहुत अच्छी तरह से यहाँ के शिक्षक लोगों ने और विद्यार्थियों ने बहुत अच्छे तन मन लगा के सब कृतियाँ जो रजू की है, मन प्रफुल्लित हो गया। और अभी आगे भी स्कूल में जो कुछ कमियाँ रहेगी, कुछ ज़रूरत पड़ेगी तो उसके लिए भी हम रजूआत करेंगे जहाँ करने ही हो, और उसका सॉल्यूशन लाएंगे। तो यहाँ आप आए तो आपको मतलब इस कार्यक्रम के आपको क्या अनुभव हुआ? मतलब यही कि हर यानी प्राइवेट स्कूल हो या सरकारी स्कूल हो, लड़का अगर आप उसको प्रोत्साहन करेंगे, शिक्षक मेन शिक्षक हो गए, हम तो कभी कभी आएंगे कभी कभार, मगर जो शिक्षक उनको साथ सहकार देंगे और उनके टैलेंट को अगर निखारेंगे तो हर लड़का कैपेबल बन सकता है। यहाँ के जो रमेश भाई सर हैं तो उससे भी थोड़ा नमस्ते सर, आप क्या कहना चाहते हैं? मैं तो यही कहूँगा कि पाठ्य पुस्तक के साथ बच्चों को खेल कूद में भी और तमाम व्यक्तित्व स्पर्धा जो भी वो कर सकते हैं स्कूल में कराई जाती है उसमें हिस्सा लेना चाहिए, उससे उसका माइंड खिलता है, मतलब माइंड डेवलप है। पाठ्य पुस्तक तो है ही, किताब उसको एग्जाम देंगे उसमें मेरिट आएंगे, लेकिन उसके साथ साथ बहुत ज़रूरी आज काल में यही तो सिटी में इतनी स्कूल है कि उसको ग्राउंड नहीं, एक कुदरती वातावरण में अच्छी स्कूल है, अच्छा एटमोसफियर है, कोई पॉल्यूशन नहीं है, तो अच्छा ग्राउंड भी है, और शिक्षक लोग और केड़वड़ी मंडल अच्छा काम कर रहे हैं, ताज़ा साधन है, कम साधन है, बिल्डिंग भी बहुत पुराना है लेकिन बहुत अच्छा काम कर रहे हैं सब। कल रिटायर्ड होने वाले हैं तो उसका भी आप हम अनुभव लेते हैं। नमस्ते सर। नमस्कार सर, आप कल रिटायर्ड होने वाले हैं तो फिर इस कार्यक्रम के बारे में आप क्या कहना चाहते हैं? बस मेरी भी इच्छा थी, शशि भाई की भी इच्छा थी कि भारत में जो छुपी हुई शक्ति है वो बाहर लाने की कोशिश के लिए मैंने तो पहले नहीं किया था, ये शब्द पहली बार जाना मैंने, लेकिन शशि भाई ने जो बोला उनको मैंने कैचअप कर लिया। बाद में हमने मेरे टीचरों को इस के लिए दो दिन, हमारे पास केवल दो दिन मिले, मतलब दो दिन में ये सब तैयारी, दो दिन में ही डेढ़ दिन में हमने तैयार किया। तो आप कल रिटायर हुए तो आपका इतने साल का जो एक्सपीरियंस है मतलब अनुभव है, तो आपको कैसा लगेगा कल आप जो स्कूल को इस बच्चे को सबको छोड़ के जाएंगे? जब हमारा शैक्षणिक क्षेत्र है, 27 साल की जॉब हुई मेरी, प्रिंसिपल की जॉब में 11 साल पूरा किया, मेरे बच्चे
मेरा टीचर, मेरा एक कंपाउंड, ये वृक्ष ये बहुत याद आएंगे। और जब मेरे को रेलवे में जॉब मिल रहा था, तलहटी के जगह को बच्चे से बहुत प्यार था, इसलिए इस क्षेत्र में आए। तो कल मैं निवृत्त होने वाला हूँ, तो मेरे को जाते जाते आप इस बच्चे को क्या संदेश देना चाहते हैं सर? मैं तो उनको यही संदेश देता हूँ, कोई कहे कि जॉब नहीं मिल रहा, अहमदाबाद में साबुन बिकते थे, आज बहुत बड़े हो गए, आज रिलायंस कंपनी धीरूभाई अंबानी से वो मतलब के यहाँ सब जगह पे व्यवसाय है, मतलब ये नहीं सोचना चाहिए कि हमको कुछ नहीं मिलता। जॉब मिले या ना मिले, रोजगारी मिल सकती है, लेकिन हमारे में ये जगह समझ जाए।